तो भैया आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा आप आपके एंड्रॉयड मोबाइल की आवाज़ को जितना आवाज़ आ रहा है उससे और उतना अधिक कैसे बढ़ा सकते हैं। एंड साथ ही मैं आप लोगों को बताऊंगा आपके मोबाइल की आवाज़ सेटिंग जिसमें आपको साउंड इफेक्ट देखने को मिलेंगे और साउंड इफेक्ट को चेंज करने के बाद आप आपकी मोबाइल की आवाज़ एकदम डीजे साउंड जैसे कर सकते हैं। मतलब आपकी मोबाइल की आवाज़ एकदम डीजे साउंड जैसा बजेगा। ओके, तो अभी जो आप ये देख रहे हैं स्क्रीन रिकॉर्ड, गैस ये मोबाइल ही है, ये कोई कंप्यूटर या विंडो नहीं है। ओके, तो यहाँ पे मैं मोबाइल पे विंडो एप्लीकेशन रन कर रहा हूँ, तो ये कंप्यूटर जैसा आपको दिख रहा है। तो चल मैं यहीं पे आपको सेटिंग ओपन करके दिखाता हूँ। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, आपकी मोबाइल की सेटिंग ओपन करना है। तो गैस मैं यहाँ पे सेटिंग ओपन कर चुका हूँ, तो आप भी आपके मोबाइल का सेटिंग ओपन कर लीजिएगा। सेटिंग ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है। ओके, तो चल मैं यहाँ पे स्क्रॉल करता हूँ। नीचे स्क्रॉल करने के बाद गैस आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पे साउंड वाइब्रेशन लिखा है। सो आप यहाँ पे साउंड वाइब्रेशन पे क्लिक कीजिए। देखो ये सेटिंग हर कोई बताते हैं, बट आप इसको भी देख लीजिए और इससे मैं आगे और सेटिंग बताऊंगा। ओके, तो साउंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है। साउंड वाइब्रेशन पे क्लिक करने के बाद गाइस आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद गाइस आपको यहाँ पर ये कॉल रिमाइंडर नोटिफिकेशन लिखा है, इसे आप फुल कर दीजिए। ओके, जैसे कि मैं यहाँ पर फुल कर चुका हूँ इस तरह से। एंड उसके बाद आपको यहाँ पर अलार्म आपके हिसाब से रख लेना, कोई दिक्कत नहीं। तो गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं तीसरे नंबर पे म्यूजिक गेम मीडिया लिखा है। सो आपको इसकी आवाज़ को एकदम फुल रखना है। एंड यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल करेंगे, उसके बाद आप यहाँ पे नीचे देख सकते हैं एडिशनल सेटिंग लिखा है एंड इसके नीचे लिखा है एयरफोन। सो आपको एयरफोन के ऊपर क्लिक करना है। तो चल मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पे साउंड इफेक्ट आ चुका है। तो आपके मोबाइल पे भी साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे। अगर आपके पास रेडमी मोबाइल है तो आपको सेम जैसे मैं चला रहा हूँ इसी तरह का सेटिंग देखने को मिलेगा। अदरवाइज आपके पास दूसरा डिवाइस है तो आप यहाँ पे साउंड इफेक्ट जरूर चेक कीजिएगा। ओके, सेटिंग पे जाने के बाद आपको सर्च करना है साउंड इफेक्ट, तो आपके मोबाइल का साउंड इफेक्ट ओपन हो जाएगा। तो उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है। तो चल मैं यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करता हूँ, तो आपको यहाँ पे इक्वलाइजर दिखाई देगा। ओके, सो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। आपका यहाँ पे क्लिक नहीं होगा, क्यों? क्योंकि आपको उससे पहले एयरफोन लगाना होगा। तो मैं एयरफोन लगा चुका हूँ, एयरफोन तो नहीं लगाया हूँ, बट एयरफोन की जगह गैस ये माइक पकड़ा हूँ हाथ में, है ना। तो ये माइक लगाया हूँ जिसके कारण ये ओपन हो जाएगा। तो आप पहले आपके मोबाइल में एयरफोन या माइक लगा लीजिए, जिससे इस इक्वलाइजर का सेटिंग ओपन हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे क्लिक करना। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पे अपने मोबाइल का बाय डिफॉल्ट पहले से सेट हुआ है आधे डंडे तक की आवाज़। ओके, तो इस आवाज़ को गैस अगर आप आपके मोबाइल का आवाज़ को डबल तेज करना चाहते हैं, जितना आ रहा है उससे अधिक और करना चाहते हैं उतना, तो ये आवाज़ की सेटिंग को आपको पूरा फुल कर दीजिए। इस तरह से आप ऊपर उठा लीजिए। ओके, तो चल मैं यहाँ पे उठा देता हूँ। तो आप उसे अगर पूरा फुल कर देते हैं, इस तरह से ऊपर उठा देते हैं, तो आपके मोबाइल की आवाज़ और आधा तेज हो जाएगा। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पे कस्टम लिखा है ऊपर। सो आपको कस्टम पे क्लिक करना है। कस्टम पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पे बहुत सारे आपको यहाँ पे साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे। देखिए यहाँ पे डिफॉल्ट पे सेट होगा आपका, तो यहाँ पे रॉक, जैक, पॉप, यहाँ पे काफ़ी सारे क्लासिक, हाई हॉप, तो यहाँ पे आपको जो भी अच्छा लगे आप उसे सेव कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे चलो क्लासिक पे करता हूँ। क्लासिक का भी जो है काफ़ी अच्छा साउंड रहता है। तो क्लासिक का साउंड इस प्रकार से पहले से बाय डिफॉल्ट सेट है, तो आप इसे आपके हिसाब से भी सेट कर सकते हैं। इस प्रकार से आप साउंड को ऊपर कर सकते हैं और आपकी साउंड का क्वालिटी को आप हाई क्वालिटी में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पे आने के बाद आप कस्टम पे क्लिक कीजिएगा एंड यहाँ पे आप देखो पहले आपके मोबाइल पे गाना प्ले करके रखना। मैं गाने इसलिए प्ले नहीं कर सकता क्योंकि मुझे कॉपीराइट स्ट्राइक मिल जाएगा। तो यहाँ पे हर इफेक्ट को आपको क्लिक करके देखना है एंड आपकी मोबाइल का आवाज़ आपको सुनना है कि किस प्रकार का कौन से इफेक्ट में आपको सुनाई दे रहा है। ओके, तो चल मैं यहाँ से चलता हूँ बैक, मैं कैंसिल पे क्लिक करता हूँ। आप यहाँ पे आ जाइएगा। तो गैस यहाँ पे आने के बाद आपकी मोबाइल की आवाज़ को कस्टमाइज कर लीजिएगा आपके हिसाब से। ओके, तो गैस ये सेटिंग मैंने आपको बता दिया, आपका मोबाइल का आवाज़ कैसे बढ़ा सकते हैं। तो चल मैं यहाँ से चलता हूँ बैक और आपको दिखाता हूँ और एक नया सेटिंग जो कि डीजे साउंड जैसा आप साउंड बना सकते हैं उससे। तो आपको यहाँ पे आना है एंड यहाँ पे आपको फिर से नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एयरफोन वाला इमेज दिखाई दे रहा। सो इस एयरफोन को अगर आप क्लिक करते हैं तो आपके मोबाइल का साउंड चेंज होगा। डेफिनेटली आपका यहाँ पे 100% आपका साउंड जिस एयरफोन पे क्लिक करेंगे उसी प्रकार आपको साउंड सुनने को मिलेगा। तो मैं गैस यहाँ पे ये वाला सेटिंग करके रखता हूँ, ये वाला। ओके, अब देख सकते हैं यहाँ पे मैं पहले से यहाँ पे सेटिंग करके रखा हूँ MI कंफर्ट, है ना। तो यहाँ पर जितने एयरफोन दिए गए हैं हर एयरफोन पे आपको क्लिक करके देखना है इस प्रकार से एंड आपको सेट करना है। जो एयरफोन का साउंड आपको सबसे अच्छा लगेगा उस एयरफोन पे आपको क्लिक करके रखना है, आपको सेट करके रख लेना है। ओके, तो आपके मोबाइल का साउंड होगा एकदम एयरफोन जैसा, एकदम डीजे जैसा बजेगा। अब जब आप एयरफोन लगाते हैं कान पे तो आपको पता होगा कितना ज़बरदस्त साउंड आती है, उसी प्रकार आपके मोबाइल का साउंड यहाँ से ओपन होगा, निकलेगा, है ना।
तो गैस यही था इम्पोर्टेंट सेटिंग जो कि आपका मोबाइल का आवाज़ बढ़ा सकते हैं और आप साउंड इफेक्ट लगा सकते हैं। तो गैस उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑल पे जरूर क्लिक करना है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।